यह है पैसिफिक ओशियन, दुनिया का सबसे बड़ा समंदर। ये इतना बड़ा है कि अकेले पूरी पृथ्वी के लगभग 1/3 हिस्से में फैला है। इसका क्षेत्रफल लगभग 16.5 करोड़ वर्ग किलोमीटर है। अब सोचो ये कितना बड़ा है। जहाँ तक नजर जाए बस खौफनाक लहराता हुआ पानी। और इसी समंदर में है दुनिया की सबसे गहरी जगह मरियाना ट्रेंच। ये जगह इतनी गहरी है कि इसमें पूरा माउंट एवरेस्ट उल्टा करके डाल दो तो वो भी पूरी गहराई तक नहीं पहुंचेगा। ये महासागर बहुत ज्यादा मिस्टीरियस भी है। इसे आज तक पूरा एक्सप्लोर भी नहीं किया जा सका है। मतलब इसके न जाने कितने राज हैं जो अभी तक हम इंसान जानते ही नहीं है। यहाँ अंदर वैज्ञानिकों ने कई अजीब आवाजें भी रिकॉर्ड की हैं, जिसे कुछ लोग आइस रिलेटेड फिनोमेना कहते हैं, तो कई बार ये भी कहा जाता है कि वो गहराई में मौजूद मॉन्स्टर्स की आवाजें हैं। इस समंदर के नीचे पहाड़, घाटियां, खाइयां, ज्वालामुखी, दर्रे और मैदान सब हैं, जो हमारी ऊपर की दुनिया जैसा लगता है। और ये वो चीजें हैं जहां तक इंसान अभी तक रिसर्च कर पाए हैं। बाकी का पूरा पैसिफिक तो अभी तक एक राज है। अब लाइक करो और कमेंट करके बताओ क्या तुम भी लाइफ में मेरी तरह एक बार पैसिफिक देखना